कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि यूज़फुल होते हैं और दूसरे जो होते हैं वो हार्मफुल होते हैं। अगर बैक्टीरिया की बात करें तो यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो जाएगा लैक्टोबैसिलस और हार्मफुल हो जाएगा सैल्मोनेला टाइफी जो कि टाइफाइड कॉज करता है। फंजाई में यूज़फुल है ईस्ट और हार्मफुल है कैंडिडा। प्रोटोजोआ में यूज़फुल है टेट्राहाइमेना और हार्मफुल है प्लाज्मोडियम जो कि मैन में मलेरिया कॉज करता है। एल्गी में यूज़फुल है स्पाइरुलिना और हार्मफुल है गिम्नोडीनियम। वायरस में यूज़फुल है लैम्डा फेज और हार्मफुल है कोविड-19।